हेलो एवरीवन, वेलकम बैक इन माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों ये स्विफ्ट है, तो इसमें क्या है कि बेरिंग का आवाज़ है जब गाड़ी स्टार्ट करते हैं। तो इससे हमें पता लगा है कि ये कंप्रेसर का जो बेरिंग होता है उसमें से वो नॉइस आ रहा है। तो किस तरह से रिप्लेस किया जाता है मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूँ। तो चलो इसे शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप यहाँ पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, प्रेस बेल नोटिफिकेशन आइकॉन, ताकि मेरे आने वाले अगले वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको तुरंत मिल जाए। इसके अंदर एक दो बेल्ट रहते हैं, एक ऑल्टरनेटर पर रहता है और एक एसी के कंप्रेसर पे रहता है और बीच में एक आइडल बेरिंग भी रहता है। तो दोस्तों ये वाला बेल्ट निकाला तो आवाज़ बंद हो गई। तो इसका नीचे का बेरिंग पहले हमने चेक किया, ये वाला टेस्टनर का बेरिंग, तो ये पूरी तरह से कंप्लीट है। पर जब इसकी पुली घुमाते हैं एसी की तो इसमें से आवाज़ आ रहा है। तो इसका मतलब है कि एसी के कंप्रेसर का जो बेरिंग है वो ख़राब हो गया है, तो उसे हम रिप्लेस करते हैं। मैं वीडियो में आपको आगे दिखाता हूँ कि कैसे करना है। तो दोस्तों हमने व्हील निकाल दिया है, अब इसे भी निकाल देंगे ताकि क्या हो सके हम कंप्रेसर को सामने से उसका बेरिंग है उससे निकाल सकें। दोस्तों यहाँ पे इसका कंप्रेसर है, आप देख सकते हैं। तो हमें सबसे पहले सेंटर बोल्ट है उसे ओपन करके लेना होगा। इस बोल्ट को हम निकालेंगे, बाद में इसे क्लच को और उस जैसे कि क्लच को बाहर निकाल लेंगे और इसके बाद इसका बेरिंग का जो ये पूरा का पूरी पुल्ली है वो बाहर आ जाएगी। तो दोस्तों हमने इस बोल्ट को निकाल दिया है, अब इस पुल्ली को बाहर निकालना होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसे हमें पहले ऊपर से निकाल देना है, बाद में इस लॉक को आप देख सकते हैं, इस लॉक को हमें रिमूव करना रहता है। यहाँ पे लॉक है उसे निकालना होगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमने इसका लॉक है उसे निकाल दिया है। अब इस पुल्ली को हमें बाहर निकालना होगा। दोस्तों यहाँ पे चिपका हुआ रहता है, तो इसे पुलर की मदद से निकाल देंगे। दोस्तों इस तरह से पुलर को लगा देना है और इसे खोलते जाना है, जिससे क्या होगा पूरा का पूरा बेरिंग है वो बाहर आ जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसे पुलर से निकाल देना है और यहाँ पे लोकेट होता है इसका बेरिंग। इस बेरिंग को हमें रिप्लेस करके लेना होगा। देख सकते हैं हमने इसका पुराना बेरिंग है उसे निकाल दिया या नया बेरिंग बिठा दिया है। तो अब इसे वापस से इंस्टॉल कर देंगे। दोस्तों इस तरह से हल्का सा मार के इसे अंदर की ओर पूरी तरह बिठा देना है। बाद में इसका जो लॉक है उसे इंस्टॉल कर देना है। तो दोस्तों ये इसका लॉक है। दोस्तों लॉक को कम्प्लीटली चेक करना है कि वो ठीक से बैठा है या नहीं, और इसे घुमा के भी देख लेना है। दोस्तों यहाँ कहीं भी जगह पे हमें हैमर से नहीं मारना है, वरना क्या होगा यहाँ पर डैमेज हो जाएगा तो क्लच होने में दिक्कत होगी। तो इस तरह से इसे कम्प्लीटली चेक कर लेना है। बाद में इसकी पुली है उसे ऊपर हमें एक क्लच को बिठा देना है। दोस्तों इस क्लच को कम्प्लीटली बिठा देने के बाद इसका जो बोल्ट है उसे हमें डाल देना है।
दोस्तों यहाँ नीचे से बॉल को फुल टाइट हो जाने के बाद इसे भी यहाँ से लॉक कर देना है। दोस्तों इस बेल्ट को परफेक्टली टाइट कर देने बाद में हम गाड़ी को स्टार्ट करके देख लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अब कोई भी आवाज़ इसमें से नहीं आ रहा है, इसका मतलब है कि ये कंप्लीट हो चुका है। इस वीडियो में हमने देखा कि स्विफ्ट में जो एसी का कंप्रेसर होता है उसका बेरिंग किस तरह से डाला जाता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब चैनल प्रेस बेल नोटिफिकेशन आइकॉन, ताकि मेरे आने वाले अगले वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको तुरंत मिलती रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।